नैना शर्मा जी आपका फ़ोन आया है। नैना शर्मा जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। नैना शर्मा जी प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक अप द कॉल। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है नैना शर्मा जी, प्लीज़ बात को समझे, फ़ोन को रिसीव करें, प्लीज़ पिक अप द कॉल। नैना शर्मा जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें, प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक अप द कॉल।